अंग्रेजी में बहुत से ऐसे शब्द है जिसके साथ एक रोचक तथ्य भी जुड़ा होता है जिसको ज्यादातर लोग नहीं जानते हैं। आज का हमारा शब्द है टाइपराइटर। वही टाइपराइटर जिसे आपने कोर्ट कचहरी में देखा होगा। अब आप ये सोच रहे होंगे कि इसमें ऐसा क्या खास हो सकता है। चलिए मैं आपको इस सवाल का भी जवाब दे देता हूँ। असल में टाइपराइटर शब्द कीबोर्ड की मात्र एक पंक्ति का प्रयोग करके लिखे जाने वाला सबसे लंबा शब्द है जो 7 अलग अलग अल्फाबेट से बनता है और ये सारे ही अल्फाबेट्स कीबोर्ड की पहली पंक्ति में ही आपको तुरंत दिख जाएंगे। अगर आपको यकीन नहीं हो रहा है तो अभी अपने फोन का कीबोर्ड खोलें और उसकी पहली पंक्ति को देखें। क्या आपको इसके पहले ये तथ्य मालूम था कि नहीं? अगर नहीं तो वीडियो को लाइक करना ना भूलें।